नंबर नाइन दिस वन वाज नाउ एंड इवन आई इवन टोल्ड यू ऑल दैट दिस पर्टिकुलर देर आर टू टाइप्स ऑफ चिल्ड्रन वी सेड राइट वन इज चाइल्ड इन कॉन्फ्लिक्ट विद लॉ एंड द अदर इज चाइल्ड इन नीड ऑफ केयर ऑफ एंड प्रोटेक्शन सो चिल्ड्रन इन कॉन्फ्लिक्ट विद लॉ होते हैं उनके लिए जे जे बी है राइट पर्टिकुलरली दे हैव मेंशनड वेरी क्लियरली इन द सेक्शन ओनली राइट सो एंड इफ एनीबडी आस्क्स यू जनरली ऑल्सो दैट अंडर द जुवेनाइल जस्टिस एक्ट what two types of children are covered so there are these two types please mute ruchi ruchi please mute so under the juvenile justice there are two types of juvenile justice there are two types of children who will be catered to one is children in conflict with law and the other is children who are in need of care and protection okay now we studied till section 9 I even said that this act is I even told you all in the last session yesterday that this particular act used to come only for mains right now they have included in prelims it is not that the entire paper is going to come from It is not entirely the paper is going to come from the Juvenile Justice Act. You have to focus on the other major acts also. So what you have to study is very selective studies. If you will be thinking that I am going to study for 10 hours Juvenile Justice Act, you are wasting your precious time. What I am making you all mark as a part of this session, which is like a good faith sessions, I'll put it as out of Mr. Ansari, wherein he is trying to reach out to students. And so that it can be helpful without taking any formal coaching or anything. So this is some kind of a activity which we are doing, wherein children are able to clear the exam, right? So whichever sections I make your mark, it is with a lot of my own preparation because even I have given these exams, so I know how means and I have seen the past papers also. As to what kind of questions come. So if you are going to waste your time in trying to study a section number 90 or section number 56, so please, you are actually going to be wasting time. And then if you can't clear prelim and then you blame others, the people who must have guided you also, that would be a very wrong on your part. So now let's go to chapter number 4. In that, only one section is important, which has come time and again in mains. Section number 12. Please open section number 12 directly. Section 12 talks about bail to a person who is apparently a child alleged to be in conflict with law. Who is apparently? Means he is not, but he is apparently. Ab isko Gujarati Hindi mein kya kehte hain? I'm not aware of the typical word. But I believe every student over here is knowing basic English. Like I said, prelim this year. Is entirely going to be in English. So I cannot explain to you every single word also, something like is apparently, but something which appears, okay? When any person who is apparently a child and is alleged to have committed a, please mark the word, bailable or non-bailable, means this section number 12 is applicable on a bailable offense as well as a non-bailable offense, is apprehended or detained, उसको उसको गिरफ्तार किया गया और उसको नहीं तो उसको डिटेन किया गया है बाय द पुलिस नहीं तो अपीयर्स और इज ब्रॉट बिफोर अ बोर्ड सच पर्सन यानी कि जो बच्चा है वो शाल नॉट विदस्टैंडिंग एनीथिंग इन द कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर और इन एनी अदर लॉ फॉर द टाइम बीइंग इन फोर्स उसको हम रिलीज करेंगे ऑन बेल विथ और विदाउट श्योरिटी और पहले तो उसको रिलीज मीन्स देर आर टू ऑप्शंस वी कैन डू इधर वी रिलीज देम ऑन बेल Or you can place him under the supervision of a probation officer or under the care of any fit person. So three options you have. Firstly, either you release him on bail. आपको अगर अपने sub points बनाने हैं side by side आपको आप बनाते रहिएगा. Secondly, you can place him under supervision, not care. Words are very important. Supervision of a probation officer. And thirdly, और ही लिखा हुआ है under the care of any fit person. तो ये तीन ऑप्शंस दिए करे हैं अंडर सेक्शन 12 जब बच्चा एप्रीहेंड किया गया हो नहीं तो उसको डिटेन किया गया हो भले उसने बेलेबल ऑफेंस किया हो या नॉन बेलेबल ऑफेंस किया हो और ये बच्चा कौन सा है हु इज इन कॉन्फ्लिक्ट विथ लॉ
ओके यानी कि ही इज ऑलरेडी कमिटेड एन ऑफेंस और देर आर चांसेस दैट ही मे कमिट एन ऑफेंस. प्रोवाइजो क्या कहता है, दैट सच पर्सन शैल नॉट बी रिलीज. सो इफ देर अपियर्स अगेन, सी इफ देर अपियर्स एनी रीजनेबल ग्राउंड फॉर बिलीविंग दैट द रिलीज इज लाइकली टू ब्रिंग दैट पर्सन यानी कि वो बच्चा इन टू एसोसिएशन विद एनी नोन क्रिमिनल और एक्सपोज द सेट पर्सन टू एनी काइंड ऑफ मॉरल फिजिकल साइकोलॉजिकल और द पर्सन रिलीज वुड डिफीट द एंड्स ऑफ जस्टिस एंड द बोर्ड शैल रिकॉर्ड द रीजंस फॉर डिनाइंग द बेल एंड सर्कमस्टांसिस विच लेड हिम टू दिस डिसीजन. सो दिस हैज टू बी अ रीजंड डिसीजन. ऐसे ही फालतू में जज नहीं लिख सकता है, मैजिस्ट्रेट ऐसे ही फालतू में ऑर्डर नहीं पास करेगा कि हम इस बच्चे को क्यों नहीं रिलीज कर रहे हैं. इट हैज टू बी रीजंड थॉट प्रोसेस विच ही शुड बी कंसिडरिंग बिफोर नॉट ग्रांटिंग बेल टू द पर्सन. सेकेंड पॉइंट, ऑब्जर्वेशन होम, आप उसके बगल में लिख दीजिए. वेन सच पर्सन हैविंग बीन एप्रिहेंडेड इज नॉट रिलीज अंडर ऑन बेल अंडर सेट सेक्शन 1, द ऑफिसर इन चार्ज ऑफ द पुलिस स्टेशन सच ऑफिसर शैल कॉज द पर्सन टू बी केप्ट इन ऑब्जर्वेशन होम. यानी कि अगर उसको बेल पे नहीं छोड़ा एज पर सब सेक्शन 1, तो उसको हम ऑब्जर्वेशन होम में डालेंगे. ओके, इन सच अ मैनर एज मे बी प्रिस्क्राइब्ड अंटिल द पर्सन कैन बी ब्रॉट बिफोर द बोर्ड. थर्ड के बगल में भी आप लिख दीजिएगा, बोर्ड ही लिख दीजिएगा. वेन सच पर्सन इज नॉट रिलीज अंडर सब सेक्शन 1 बाय द बोर्ड, इट शैल मेक एन ऑर्डर सेंडिंग हिम टू द ऑब्जर्वेशन होम और अ प्लेस ऑफ सेफ्टी एज द केस मे बी फॉर सच पीरियड ड्यूरिंग द पेंडेंसी ऑफ द इंक्वायरी रिगार्डिंग द पर्सन एज मे बी स्पेसिफाइड इन द ऑर्डर. अभी जो सबसेक्शन 2 और सबसेक्शन 3 ऑलमोस्ट सिमिलर दिख रहे, लेकिन अगर आप ध्यान से उसको पढ़ोगे तो उसमें एक पॉइंट डिफरेंस है. सबसेक्शन 2 इज विथ रिस्पेक्ट टू द पावर ऑफ द ऑफिसर ऑफ द पुलिस स्टेशन एंड सबसेक्शन 3 इज विद द पावर ऑफ द बोर्ड. यानी कि वो पुलिस वाला ही उसको अगर बेल नहीं देता है वहां पे तो क्या करेंगे, वो बच्चे को हम ऑब्जर्वेशन होम में डाल देंगे. और जब बच्चे को बोर्ड के पास यानी कि मजिस्ट्रेट के पास लाएंगे और वो दो सोशल वर्कर्स है उसके पास, और तब मजिस्ट्रेट वो पूरे बोर्ड को लगता है कि ये बच्चा बेल के लायक नहीं है, तो मजिस्ट्रेट भी एक यहाँ पे रीजंड ऑर्डर ही पास करेगा और उसमें वो बच्चे को बेल नहीं ग्रांट करेगा और ही विल सेंड द चाइल्ड अंडर टू द ऑब्जर्वेशन होम और अ प्लेस ऑफ सेफ्टी. राइट, these are the key words, these are the key differences. Okay, when a child in conflict with law is unable to fulfill the conditions of a bail order, agar bail di gayi hai but agar usme koi conditions, aapko sabko pata hai jab bail normally bhi insaan ko di jati hai to what happens, you put certain terms and conditions in the bail order. So when the child is who is in conflict with law, usko bail di hai but he is not able to fulfill the conditions within 7 days of the bail order, such child shall be produced before the board, जो बोर्ड है ना, for the modification. यानी कि सिंपल ये लास्ट सबसेक्शन कहता है, if somebody asks you, is there a possibility of modification in the bail order as per the Juvenile Justice Act? Yes. Subsection 4 of Section 12 clearly says it. So subsection 4 के बगल में आप लिख दीजिए simple words में, modification of the bail order is possible by the board. So you will be automatically able to remember it when you are revising it. This is it, guys. Section 12, very important even for pre as well as for mains. Ab ye jo sare hai, apprehension of child alleged to be in conflict with law, role of person in who's in charge, ye sab, what I'll suggest you is, you must just have a quick read over it. No need to go in depth because this is all procedural, right? So if you will be reading them, you will be wasting your time and kuch isse kuch khas nahi hone wala hai iske liye, right? Phir bhi whichever sections I had studied when I was giving the exam, I'll just let you know. अभी जो जैसे कि हमने बोला, जे जे बी इज विथ रिस्पेक्ट टू चिल्ड्रेन इन कॉन्फ्लिक्ट विथ लॉ, राइट? सो नाउ सी डब्ल्यू सी विच इज फ्रॉम सेक्शन 27, इट इज विथ रिस्पेक्ट टू चिल्ड्रेन हु आर इन नीड ऑफ केयर एंड प्रोटेक्शन. ओके, जो कि 27 से स्टार्ट होते हैं. जैसे कि हमने सेक्शन 4, 7, 8 में कैसे हमने उसको कनेक्ट किया,
इसमें 27 है, आप वहाँ ओपन कीजिएगा, वहाँ पे CWC के बारे में बताया गया है। जैसे कि हमने वहाँ पे भी पढ़ा एलिजिबिलिटी क्या है, डिसक्वालिफिकेशंस क्या है, कॉम्पोजिशन क्या है, कितने कितने JJBs कॉन्स्टिट्यूट किए जाएंगे, वहाँ पे जैसे सेक्शन 4 में पढ़ा, सिमिलर अंडर सेक्शन 27 इज द एंटायर क्रक्स ऑफ CWC। C27 स्टेट गवर्नमेंट ही इसको फॉर्मुलेट करेगा, एवरी डिस्ट्रिक्ट में वन और मोर CWC विथ रिस्पेक्ट टू चिल्ड्रन इन नीड ऑफ केयर एंड प्रोडक्शन प्रोटेक्शन। एंड अंडर दिस हमने वहाँ पे भी पढ़ा था कि सेंसिटाइजेशन इंडक्शन ट्रेनिंग दी जाएगी वहाँ के कमिटी मेंबर्स को। यहाँ पे इन्होंने लिखा है विद इन 2 मंथ्स फ्रॉम डेट ऑफ नोटिफिकेशन, और हमने सेक्शन 4 में पढ़ा था कितने मंथ की उनको, 60 डेज। सो सिमिलर 22 मंथ्स एंड 60 डेज, सिमिलर यहाँ पे भी है, राइट। स्टेट गवर्नमेंट कंसिस्ट, यहाँ पे उसका कॉम्पोजिशन बताया है, वहाँ पे हम उसको प्रिंसिपल मैजिस्ट्रेट कहते हैं, यहाँ पे उसको चेयरपर्सन कहते हैं, 1+4 है, 4 अदर मेंबर्स है जो कि एक्सपर्ट होता है विथ रिस्पेक्ट टू मैटर्स ऑफ चाइल्ड। एक इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ है, द डिस्ट्रिक्ट चाइल्ड प्रोटेक्शन यूनिट होता है इसके अंदर, DCPU, विच शैल प्रोवाइड अ सेक्रेटरी एंड अदर स्टाफ मेंबर्स। ये कमिटी को दिया मीन्स हेल्प के लिए, हेल्प सपोर्ट के लिए उनको देंगे। फिर देखो हमने यहाँ पे पढ़ा, जैसे कि वहाँ पे भी हमने पढ़ा था कि साइकेट्री लॉ, सोशल वर्क, सोशियोलॉजी और ह्यूमन डेवलपमेंट, लेकिन आप वहाँ ओपन करिए सेक्शन नंबर 4 पे, वहाँ पे चाइल्ड साइकोलॉजी, साइकेट्री, सोशियोलॉजी और लॉ है, ह्यूमन डेवलपमेंट वाला क्राइटेरिया नहीं है, यहाँ पे ह्यूमन डेवलपमेंट भी है। तो आप जब अपनी नोट्स बनाते हो या कुछ बनाते हो, तो एक कॉलम में आप 3 कॉलम्स बना दीजिए। फर्स्ट आप लिख दीजिए सारे मेन पॉइंट्स लाइक कॉम्पोजिशन, एलिजिबिलिटी, सब्जेक्ट, ऐसा। फिर उसके बगल में आप लिखिए, लिख दीजिए JJB एंड उसके बगल में CWC, और फिर उसमें आप डिस्टिंग्विश कर लीजिए। यू विल बी एबल टू डिस्टिंग्विश इट वेरी इजीली किसमें क्या है, राइट। फिर इसमें नो पर्सन शैल बी अपॉइंटेड फॉर अ पीरियड मोर देन 3 इयर्स एज अ मेंबर, यानी कि 3 साल से ज़्यादा वो मेंबर नहीं बन सकता है। फिर इसमें देखो उसकी टर्मिनेशन, उसका डिस्क्वालिफिकेशन किस बेसिस पे होगा, क्वार्टरली रिव्यू होती है इसकी, कौन करता है, DM करता है, राइट। और कमिटी शैल फंक्शन, इसको भी कमिटी को भी भले यहाँ पे एक जुडिशियल ऑफिसर इसको हेड नहीं करता है, बट जो इसकी बेंच होती है, राइट, इट शैल हैव ऑल द पावर्स ऑफ एन MM और JMFC, राइट। सो इफ अ क्वेश्चन इज आस्क्ड, कैन इज द CWC चाइल्ड वेलफेयर कमिटी हैविंग ऑल द पावर्स इक्विवेलेंट टू JMFC or an MM? Yes. Okay. It is clearly said under subsection 9 of the section 27. The DM shall be a grievance redressal authority. वहाँ पे तो पूरा का पूरा board ही है। यहाँ पे DM acts as a redressal authority. अगर कोई somebody is grieved by any kind of order passed by the CWC. अभी इसमें भी procedure बताया गया है, powers इसके क्या है, functions क्या है, okay? Similar, it is extremely similar to what a JJB is. So if you go to see section 478 are with respect to the JJB, section 27, 28, 29 and 30 are with respect to CWC, wherein similarities exist between both the bodies, the JJB as well as the CWC. फिर बीच में ये जो सारे sections आ गए, section 10 से लेके 26 तक, उसमें थोड़ा बहुत है ना working तरीका बताया गया हुआ है JJB का, barring section 12 which is talking about the bail for children who are in conflict with law. So you specifically you have to be concerned with section number 12, right? ki jo exactly batata hai ki bail kisko di jayegi, okay? That is what is important over here. So this is it for both these bodies, JJB as well as CWC. Similarly dekho 31 32 33, right, ye sare ki sari jo inquiry ka procedure, fir filing, ye wagera procedure जो JJB का था, राइट, वो सेक्शन नंबर 13 ऑनवर्ड से लेके 26 तक, वो सिमिलरली यहाँ पे इन्होंने इनका प्रोसीजर बताया हुआ, विच आई फील
यू कैन जस्ट हैव अ क्विक रीड. एक बार आप ऊपर ऊपर से भी ऐसे पढ़ लोगे तो आपको ऑटोमेटिकली पता चल जाएगा कि ये क्या कहना चाहता है. राइट, सी वी आर डेडिकेटिंग मैक्सिमम 1.5 आवर्स 2 आवर्स पर, दीज आर माइनर एक्ट्स. ओके, सो इफ वी ट्राई एंड इफ आई फिल यू ऑल विथ अ लॉट ऑफ इंफॉर्मेशन विथ रिस्पेक्ट टू दीज ऑल एक्ट्स, ऑटोमेटिकली यू आर गोइंग टू इग्नोर मेजर एक्ट लाइक CRPC, IPC, एविडेंस एक्ट एंड ऑल. सो इट्स गोइंग टू नॉट डू यू एनी गुड. So that is why, with respect to all these minor acts, I'm going to make you focus on the most important sections from where questions have been repeatedly asked in mains, right? So यहाँ तक 38 तक तो इतना ही कुछ है. फिर मैंने आपको जब बताया भी था when we were studying, when I made your mark yesterday, कि हमें किस चीज़ पे focus करना है. तो ये जो सारे हैं procedure in relation to children in need of care and protection, not needed. फिर आपको मैंने कहा था आप डायरेक्टली जा सकते हो ये सारी चीज़ों को देख के कि फिट पर्सन कौन से सेक्शन में है, फिट फैसिलिटी, चिल्ड्रंस होम, प्लेस ऑफ सेफ्टी, ये सारे के सारे. एक बार आप उसके माइन्यूट डिफरेंस देख लो खाली. ऑब्जर्वेशन होम क्या होता है, सेक्शन 47 क्या कहता है, स्टेट गवर्नमेंट क्या करता है, शाल एस्टैब्लिश मेंटेन एवरी डिस्ट्रिक्ट और ग्रुप ऑफ डिस्ट्रिक्ट ईदर बाई इटसेल्फ और थ्रू NGOs या वॉलंटरी ऑर्गेनाइजेशन ऑब्जर्वेशन होम which shall be registered under section 41 for temporary reception, care, rehabilitation of child alleged to be in conflict with law, jab tak uski inquiry chal rahi ho. So aap iske mein dekh lijiye directly kiske liye observation home ki baat kar rahe hai, child in conflict with law, wo mark kar lijiyega aap. Okay, state government hi banata hai. Yahan pe koi bhi jagah pe aisa likha nahi hai ki central government, it is state government's शाल, यानी कि मैंडेटरी है स्टेट गवर्नमेंट के लिए कि वो एस्टेब्लिश और मेंटेन करेगा हर एक डिस्ट्रिक्ट में, नहीं तो ग्रुप ऑफ डिस्ट्रिक्ट्स में ये अपने आप नहीं तो कोई वॉलंटरी ऑर्गेनाइजेशन या एनजीओ के साथ मिलके ये ऑब्जर्वेशन होम बनाएगा जहाँ पे वो बच्चों का ख्याल रखेगा जो कि चिल्ड्रन कॉन्फ्लिक्ट विथ लॉ है. स्पेशल होम्स में जाइएगा, स्टेट गवर्नमेंट सेम चीजें एस्टेब्लिश करेगा अपने आप, नहीं तो वॉलंटरी नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन के साथ मिलके. स्पेशल होम विच शैल बी रजिस्टर्ड एंड इन सच मैनर एज मे बी प्रिस्क्राइब इन एवरी डिस्ट्रिक्ट और ग्रुप ऑफ डिस्ट्रिक्ट एज मे बी रिक्वायर्ड फॉर रिहेबिलिटेशन, अगेन किसके लिए, चिल्ड्रन इन कॉन्फ्लिक्ट विथ लॉ के लिए. ओके, हु आर फाउंड टू हैव कमिटेड, अभी देखो वहां पे ऊपर क्या लिखा है, ड्यूरिंग द पेंडेंसी, सी एवरी लाइन मेक्स अ डिफरेंस. ओके, of children in conflict with law, वहाँ पे ऊपर लिखा है of child alleged to be in conflict with law during pendency of inquiry, यहाँ पे क्या लिखा है, who are found to have committed, यानी कि already has committed an offence and who are placed there by an order of a JJB. okay, तब उसको हम भेजेंगे special home में. हर एक जगह पे establish होते हैं observation home, special home, go to place of safety, state government ही establish करता है, setup करेगा एटलीस्ट वन प्लेस ऑफ सेफ्टी इन अ स्टेट. एटलीस्ट हर एक स्टेट में एटलीस्ट वन प्लेस ऑफ सेफ्टी होना चाहिए विच इज रजिस्टर्ड अंडर सेक्शन 41 सो एज टू प्लेस अ पर्सन अबव द एज ऑफ 18 और अ चाइल्ड इन कॉन्फ्लिक्ट विथ लॉ हु इज बिटवीन द एज ऑफ 16 to 18 एंड इज अक्यूज्ड ऑफ और हु इज कन्विक्टेड फॉर कमिटिंग अ, प्लीज गाइज, हीनियस ऑफेंस. प्लेस ऑफ सेफ्टी सिर्फ कितनी होगी, एटलीस्ट वन, यानी कि ही कैन हैव, द स्टेट गवर्नमेंट कैन एस्टैब्लिश मोर देन वन ऑल्सो, बट एटलीस्ट एक तो होनी ही चाहिए हर एक स्टेट में जहाँ पे अ चाइल्ड इन कॉन्फ्लिक्ट विथ लॉ है जिसने बिटवीन द एज ऑफ 16 to 18 है एंड हुज बीन कन्विक्टेड और हु हैज बीन अक्यूज्ड ऑफ कमिटिंग एन हीनियस ऑफेंस. मैंने आपको पहले भी बताया था हीनियस ऑफेंस होते पेटी ऑफेंसेस होते और सीरियस ऑफेंसेस होते. यहाँ पे हीनियस ऑफेंस की बात करते हैं. यहाँ पे वो बच्चा तो बहुत ही मीन्स यू नो 7 years से अबव वाली सजा, मीन्स यू नो जिसमें होती है वैसा उसने गुना किया है, तो यू नो यू नीड स्पेशल इंडिविजुअल केयर प्लान्स फॉर देम. सो यू नो यू विल हैव स्पेशल अरेंजमेंट फैसिलिटीज वगैरह उसके लिए. फिर एक होता है चिल्ड्रन होम, स्टेट गवर्नमेंट एस्टैब्लिश मेंटेन करेगा एवरी डिस्ट्रिक्ट नहीं तो ग्रुप ऑफ डिस्ट्रिक्ट में ईदर बाई इटसेल्फ और थ्रू वॉलंटरी नॉन वॉलंटरी ऑर्गेनाइजेशन चिल्ड्रन होम जो कि रजिस्टर्ड होते हैं फॉर प्लेसमेंट ऑफ चिल्ड्रन. नाउ देखो यहाँ पे डिफरेंस आ गया, चाइल्ड इन नीड ऑफ केयर एंड प्रोटेक्शन. अभी तक हमने क्या पढ़ा, ऑब्जर्वेशन होम, स्पेशल होम्स, प्लेस ऑफ सेफ्टी, तीनों के तीनों किसके लिए थे, हु आर इन कॉन्फ्लिक्ट विथ लॉ. चिल्ड्रंस होम आर फॉर चिल्ड्रन हु आर इन नीड ऑफ केयर एंड प्रोटेक्शन.
for their care, treatment, education, training, development, and rehabilitation. Okay, the state government shall designate any children's home as a home fit for children with special needs also. Unko specialized services bhi denge. Go to fit facility. The board or the committee. Isme board or committee kyun likha hai? Board isliye likha hai JJB, committee isliye likha hai CWC, Child Welfare Committee. नहीं तो आप सोचोगे अरे ये कौन से बोर्ड की बात कर रहा है, कौन से कमिटी की बात कर रहा है, ये बात कर रहा है जेजेबी नहीं तो कमिटी की. इट शैल रिकॉग्नाइज अ फैसिलिटी बीइंग रन बाय अ गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन और अ वॉलंटरी और अ नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन रजिस्टर्ड अंडर एनी लॉ फॉर द टाइम बीइंग इनफोर्स्ड टू बी फिट टू टेम्पररीली टेक द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ अ चाइल्ड फॉर अ स्पेसिफिक पर्पज After due inquiry regarding the suitability of the facility and organization to take care of the child in such manner as may be prescribed, the board or the committee may withdraw the recognition under the subsection 1 for reasons to be required. तो ये क्या है? एक JJB नहीं तो CWC एक particular facility जैसे कोई institute होता means कभी कभी NGOs बने होते हैं वगैरह right उनको recognize करेंगे कि ये बच्चों का ध्यान रख सकते हैं कोई स्पेसिफिक पर्पस के लिए मे बी उनके रिहैबिलिटेशन के लिए मे बी उनकी एजुकेशन के लिए मे बी उनकी कोई ट्रेनिंग के लिए नहीं तो उनके डेवलपमेंट के लिए फिर पर अगर बोर्ड या कमेटी को लगता है कि दिस पर्टिकुलर फैसिलिटी विच वी हैव रिकग्नाइज इज नॉट मीटिंग इट्स मीन्स इट्स नॉट फुलफिलिंग इट्स पर्पज फॉर विच इट हैज़ बीन रिकग्नाइज इट कैन इवन विदड्रॉ द रिकग्निशन विच हैज़ बीन ग्रांटेड टू हिम. अब फिट पर्सन क्या होता है? देखो फिट फैसिलिटी और फिट पर्सन बोर्ड या कमिटी रिकग्नाइज करता है. ये सारे के सारे दिस इज द माइन्यूटेस्ट डिफरेंस वी मस्ट बी एबल टू ऑब्जर्व इन ऑल दीज डिफरेंट टाइप्स ऑफ फैसिलिटीज विच आर बीन प्रोवाइडेड अंडर दिस पर्टिकुलर एक्ट. एक ऑब्जर्वेशन होम है जो कि स्टेट गवर्नमेंट एस्टैब्लिश करता है, स्पेशल होम है जो भी स्टेट गवर्नमेंट एस्टैब्लिश करता है, प्लेस ऑफ सेफ्टी है जो भी स्टेट गवर्नमेंट एस्टैब्लिश करता है और चिल्ड्रंस होम है जो भी स्टेट गवर्नमेंट एस्टैब्लिश करता है. अब फिर ऑब्जर्वेशन होम, स्पेशल होम एंड प्लेस ऑफ सेफ्टी इज विथ रिस्पेक्ट टू चिल्ड्रन हु आर इन कॉन्फ्लिक्ट विथ लॉ. ओके सेकेंड थर्ड पॉइंट ऑफ डिफरेंस इज जो ऑब्जर्वेशन होम है जो कि अलेज टू हैव कमिटेड अ क्राइम है. बट स्पेशल होम क्या है कि अपना जो जे जे बी है उसने ऑलरेडी इट हैज ऑलरेडी फाउंड दैट द चाइल्ड हैज कमिटेड द ऑफेंस. एंड प्लेस ऑफ सेफ्टी किस चीज के बारे में बता रहा है कि ये जो चाइल्ड इन कॉन्फ्लिक्ट विथ लॉ है इधर 18 साल मींस यू नो ही इज अबाउट द एज ऑफ 18 नहीं तो वो 16 से 18 साल के बीच में का है लेकिन इसने हीनियस क्राइम किया है राइट. तो दिस इज द डिफरेंस. चिल्ड्रंस होम तो हमने वही बताया ये किस ये भी स्टेट गवर्नमेंट एस्टैब्लिश करता है लेकिन दिस इज विथ रिस्पेक्ट टू चिल्ड्रन हु नीड केयर एंड प्रोटेक्शन. नाउ फिट फैसिलिटी और फिट पर्सन कौन रिकग्नाइज करता है? जेजेबी नहीं तो सीडब्ल्यूसी. सो व्हेन यू विल स्टडी लाइक दिस वे यू विल बी एबल टू रिकग्नाइज द डिफरेंस. जस्ट डोंट स्टडी द सेक्शंस एंड जस्ट डोंट रीड द सेक्शंस बिकॉज यू हैव टू रीड देम. व्हेन एवर यू आर देखो कभी क्या होता है एज अ स्टूडेंट व्हाट वी डू इज अपने एक सेक्शन देखते हैं उसी को याद करने की कोशिश करते हैं. अगर आपको वो सेक्शन नहीं समझ आ रही है प्लीज डोंट गेट स्टक ओवर देयर. प्लीज गो अहेड. ओके प्लीज गो अहेड. डोंट वेस्ट योर टाइम कि मुझे ये सेक्शन क्यों नहीं समझ आ रही है. आप वहां पे अटक मत जाइए. आप आगे की सेक्शंस पढ़िए. जब आप आगे की सेक्शंस पढ़ोगे तो ऑटोमेटिकली वो पहले वाली सेक्शन आपको पता चल जाएगी. वेट मीन्स इट्स अ प्रोसेस. एवरीथिंग इज बीन रिटन इन एन ऑर्डर in a systematic manner in all the bare acts. So don't get stuck in any particular section. Keep a dictionary with you if you find any words difficult. Now everything is on the mobile, on Google also you can Google everything, YouTube everything. You will find 10,000 things on it and you will be able to, you know, recognize for yourself only what is the difference. Right? Board ya committee fit person ko recognize karta hai after due verification. Again, this is for children who are in need for care and protection, right? So this is the different kinds of bodies which are there. Now, like I told you all, there is not much to be done in this act. फिर आप लोग एक बार adoption वाला जो chapter है, उसको ऊपर से देख लेना. उसमें जो main sections है, that is Sara and Kara section 67, 68. अगर मुझे ऐसे लगता है, अगर prelim में आपको पूछना है. If these people want to ask you a section, they can directly ask you state adoption resource agency falls under which section.
right? But if you go to see, you can just have a look at section 67, जो कि कहता है स्टेट एडॉप्शन रिसोर्स एजेंसी के बारे में. स्टेट गवर्नमेंट शाल है अगेन, इट शाल सेट अप अ स्टेट रिसोर्स एजेंसी फॉर डीलिंग विद एडॉप्शंस एंड रिलेटिंग टू मैटर्स इन द स्टेट एंड द स्टेट एजेंसी वेयर एवर ऑलरेडी एग्जिस्ट शाल बी डीम टू सेट अप. नाउ कारा एक्चुअली इसके लिए ऑलरेडी सेपरेट एक्ट भी है, मीन्स यू नो सेपरेट लेजिस्लेशन वगैरह है सारा कारा के लिए. इसके लिए हम इतना डेप्थ में नहीं जाते हैं, बट एज पर द जेजे एक्ट अगर सारा और कारा का मेंशन किया है, सो यू मस्ट बी अवेयर अंडर विच सेक्शन इट इज मेंशन. सारा इज मेंशन अंडर सेक्शन 67, कारा इज मेंशन अंडर सेक्शन 68. सेंट्रल एडॉप्शन रिसोर्स एजेंसी अगर शाल बी डीम्ड टू बी कॉन्स्टिट्यूटेड एज अ कारा अंडर दिस एक्ट, मीन्स अगर वो पहले ऑलरेडी एग्जिस्ट करती थी तो, क्योंकि है ना एडॉप्शन रूल्स चेंज हुए थे वगैरह, विच आई एम नॉट अवेयर ऑफ राइट नाउ टू एक्सप्लेन टू यू इन डिटेल, बट वो चेंज हुए थे जिसमें कारा सारा एग्जिस्ट करता था, बट आफ्टर द जे जे एक्ट केम एंड सम अदर चेंजेस वर मेड इन दैट एक्ट, सो उसके बाद ये सारा का सारा उसमें इसमें मीन्स एड ऑन किया था. नाउ इफ यू गो टू वॉट आर द डिफरेंट ऑफेंसेज, अदर ऑफेंसेज अगेंस्ट चिल्ड्रेन, क्या क्या ऑफेंसेज करे जाते हैं चिल्ड्रेन के अगेंस्ट, दिस इज अगेंस्ट अगेन अ टोटली अ मेंस रिलेटेड क्वेश्चन, यू डोंट नीड टू गेट इन टू दिस. मिसलिनियस में आप चले जाइए, जिसमें आप अच्छा गो टू सेक्शन नंबर 94 प्लीज. प्रिजम्पशन एंड डिटरमिनेशन ऑफ अ एज ऑफ अ चाइल्ड, किस तरीके क्या प्रिज्यूम कैसे प्रिज्यूम करोगे और कैसे डिटरमाइन करोगे एज बच्चे की, राइट. वेर इट इज ऑब्वियस टू द कमिटी और टू द बोर्ड based on the appearance dikhave se of the person who is brought before it under any of the provisions of this act other than the purpose of giving evidence, okay, that the person is a child, the committee or the board shall record the observation stating the age of the child as nearly as may be and proceed with the inquiry as under section 18 as or under section 14 or 36. सेक्शन 14 भी इंक्वायरी की ही बात करता है, सेक्शन 36 भी. 14 इंक्वायरी किसकी कौन इंक्वायरी करेगा, उस मैंने आपको पहले बताया, जे जे बी, और सेक्शन 36 सीडब्ल्यूसी. सो द इंक्वायरी प्रोसीजर ओके फॉर सीडब्ल्यूसी इज अंडर सेक्शन 36 एंड इंक्वायरी प्रोसीजर फॉर द जे जे बी इज अंडर सेक्शन 14 एज द केस में बी विदाउट वेटिंग फॉर फर्दर कन्फर्मेशन ऑफ द एज, यानी कि अपना जुडिशियल माइंड यहाँ पे लगाएगा उसके अपियरेंस से ही, बच्चे के अपियरेंस से ही, और देखेगा कि वेदर वॉट कुड बी द एज ऑफ द चाइल्ड, राइट. इन केस द कमिटी ऑफ द बोर्ड हैज रीजनेबल ग्राउंड्स फॉर डाउटिंग रिगार्डिंग वेदर द पर्सन बॉर्न बिफोर इट इज अ चाइल्ड और नॉट, द कमिटी ऑफ द बोर्ड एज द केस मे बी शाल अंडरटेक द प्रोसेस. फिर अगर बोर्ड या कमिटी को थोड़ा बहुत डाउट जाता है उसकी एज को लेके, तो वो थोड़ा बहुत प्रोसेस करेगा, किस तरीके से फाइंड आउट करेगा, उसके बर्थ सर्टिफिकेट से फ्रॉम द स्कूल, नहीं तो मैट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट एग्जामिनेशन बोर्ड से जो भी अवेलेबल हो, बर्थ सर्टिफिकेट गिवन बाय द कॉर्पोरेशन और द म्यूनिसिपैलिटी और द पंचायत, नहीं तो ऑसिफिकेशन टेस्ट होता है, द एज शाल बी डिटरमाइंड बाय द ऑसिफिकेशन टेस्ट और एनी अदर लेटेस्ट मेडिकल एज करी जाती है. प्रोवाइडेड सच द एज डिटर्मिनेशन टेस्ट कंडक्टेड ऑन द ऑर्डर ऑफ द कमिटी और द बोर्ड शाल बी कंप्लीटेड विद इन 15 डेज फ्रॉम द सच ऑर्डर. The age recorded by the committee or the board to be the age of the person so brought before it shall be for the purpose of the act be deemed to be as the true age of the person. जो भी determine की गई हो age, उसको ऐसा माना जाएगा कि ये इसकी असल में इसकी यही age है. So this you should know section number 94, जो कि किस age की बात तरीके है. Firstly, वो तो on the basis of the appearance. Secondly, a birth certificate from the school. नहीं तो उसका मैट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट जो बोर्ड से होता है वो, बर्थ सर्टिफिकेट फ्रॉम द म्यूनिसिपैलिटी, नहीं तो पंचायत, नहीं तो ऑसिफिकेशन टेस्ट किया जाएगा, राइट. ये चीज़ें हैं. सो सेक्शन 94 यू मस्ट बी अवेयर ऑफ इट, वो क्या कहना चाहता है. देन सेक्शन 101 और 102 इंपॉर्टेंट है. अपील्स, अपील्स किसके पास जाएगी, ये जे जे बोर्ड की जाएगी सेशंस, और उसका रिविजन करा जा सकता है ऑब्वियसली हाई कोर्ट में. नाउ एक और चीज़ है जो कि आपको, आप सिर्फ डायरेक्टली अपने उसमें लिख दीजिए, इंडेक्स में ही लिख दीजिए, सेक्शन 105. जो एक चीज़ एग्जिस्ट करती है जो कि हम कहते हैं जुवेनाइल जस्टिस फंड, जो कि वेलफेयर और रिहैबिलिटेशन के लिए है,
और ये कौन कौन बनाता है ये फंड? स्टेट गवर्नमेंट. ओके, फिर एक स्टेट चाइल्ड प्रोटेक्शन सोसाइटी है और एक डिस्ट्रिक्ट चाइल्ड प्रोटेक्शन यूनिट है, ये भी स्टेट गवर्नमेंट ही बनाता है. ये और ये क्यों बनाया गया है? ओके, इसलिए दैट कि ये जो एक्ट है अपनी जुवेनाइल जस्टिस एक्ट है, अपनी जेजे एक्ट है, उसका सही तरीके से इम्प्लीमेंटेशन किया जाए. ओके, और ये चाइल्ड वेलफेयर पुलिस ऑफिसर्स होते हैं, स्पेशल जुवेनाइल पुलिस पुलिस यूनिट होती है, राइट, ये भी बनी जाती है. बट यहाँ पे स्पेशल जुवेनाइल पुलिस यूनिट जो होती है, नोबडी विल द पर्सन नो पुलिस ऑफिसर बिलो द एएसआई विल बी अ पार्ट ऑफ इट, राइट. सो दिस इज ऑल विथ रिस्पेक्ट टू दिस एक्ट. यू डोंट नीड टू गेट टू मच इनटू डिटेल्स ऑफ दिस एक्ट कि आप सोच रहे हो कॉर्पोरल पनिशमेंट क्या है. हाँ, आप एक बार देख लीजिए कॉर्पोरल पनिशमेंट क्या है. वो जो बच्चे टीचर्स बच्चों को मारती है ऐसे वैसे, वो अपने को पता है इंडिया में बैंड है वगैरह ये सब चीजें, राइट. सो फिर भी तो टीचर्स मारते हैं बहुत सारे स्कूल्स में, राइट. सो दीज ऑल थिंग्स आर अ पार्ट ऑफ दिस एक्ट विच यू कैन जस्ट हैव अ क्विक रीड. बट जो मैंने आपको जो चीजें बताई, राइट, वो आपको अच्छे से पता होना चाहिए कि ये क्या कहना चाहते हैं. ये जो सेक्शंस थी 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, दिस इज सिमिलर टू सेक्शन नंबर्स 10, 11, सॉरी 13, 14, 15, ये सारे सेक्शन नंबर्स. वो जो 10 वाले जो सीरीज वाले सेक्शंस है, वो सारे के सारे सेक्शन पूरा प्रोसीजर इंक्वायरी वगैरह बात कर रहा है जेजेबी का. और ये जो 31 से 38 है, वो सारा बात कर रहा है सीडब्ल्यूसी का. अगेन, generally they do not ask much procedures and all in the exam, they ask very direct question. So you should be able to understand ki main kya yaad karu aur kya nahi yaad karu. So you should, in just to sum it up what this particular you should be able to understand as to what to study, what not to study. Whatever we have studied till now, I'll just sum it up in 5-10 minutes that I told you what are the important sections which we have to study as per this act. One is section 1, 2, 3, 4, 7, 8, 12. Okay. Then 27, 28, 29, 30. Okay. Then you can have a look at 47, 48, 49, 50, 51, 52. Right. Then you can have a look at sections 67, 68. Right. And then you can even how will you the presumption and determination of age which is mentioned under section 94, jisme to humne bataya ke first tarika hota hai you will by the appearance, but agar appearance se pata nahi chalta hai to uske birth certificate, nahi to uske matriculation certificate, nahi to birth certificate from the municipality, nahi to panchayat. Or thirdly, lastly, is the ossification test. Ossification test mein it's like a bone study. Okay, uske bones jo hote hai, haddiyan hoti hai, uske basis pe study ki jati hai. Aur uske basis pe humari age determine ki jati hai. Aur ye jo ossification test hota hai, wo aise hi nahi kiya jata hai. Board ka permission lene ke baad aur 15 din ke baad uska jo bhi x-ray wagera aayega, uske basis ke upar determine ki jati hai ki ye bachche ki age kya hoti. So section 94, you should be aware. 101, 102 talks about appeals and revision. फिर मैंने आपको lastly एक fund के बारे में बताया, juvenile justice fund होता है, जो कि welfare और rehabilitation of these children के लिए है, जो कि state government ही बनाती है. फिर एक lastly 106 और 107 बात कर रहा है कि कोई societies और police officers की भी provision दी गई है इस act के अंदर, जो कि हम जो कि establish किए गए हैं, so that this act is implemented in its entire spirit. Just it does not remain in letters. So that is why all these provisions are also made as a part of this act, wherein you will be able to implement this act properly, right? So one more thing, you should be very much aware that this act pertains to two kinds of children. Means now to it should, jo mere saath kal bhi the aur jo aaj bhi hai, कुछ कुछ बच्चे, मीन्स आई सी द नंबर इज लेस टुडे, सो मे बी सम पीपल मस्ट हैव नॉट बीन एबल टू ज्वाइन, बट जो कल भी थे और जो आज भी थे, उनको तो इतना डेफिनेटली पता हो जाना चाहिए कि इस एक्ट में दो मेन टाइप की बॉडीज होती है. एक तो जुवेनाइल जस्टिस बोर्ड होता है और एक सी डब्ल्यू सी होता है.
और ये एक्ट जो है इसमें 16 प्रिंसिपल्स होते हैं. ये एक्ट है इसमें तीन टाइप के ऑफेंसेस दिए हैं, हीनियस ऑफेंस, पेटी ऑफेंस एंड सीरियस ऑफेंसेस. ओके, फिर एक बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है बेस्ट इंटरेस्ट ऑफ चाइल्ड. बेल का प्रोविजन भी दिया गया है फॉर चाइल्ड एंड कॉन्फ्लिक्ट विथ लॉ. इम्पॉर्टेंट इज दिस एक्ट पर्टेन्स टू चिल्ड्रन, टू टाइप्स ऑफ चिल्ड्रन. वन इज चिल्ड्रन इन कॉन्फ्लिक्ट विथ लॉ एंड द सेकेंड इज चिल्ड्रन हु आर इन नीड ऑफ केयर एंड प्रोटेक्शन. आई इवन टोल्ड यू ऑल यस्टरडे वेरी क्लियरली दैट चिल्ड्रन इन कॉन्फ्लिक्ट विथ लॉ वो बच्चे हैं जो कि ऑलरेडी उन्होंने ऑफेंस कर लिया है, नहीं तो दे आर अलेज्ड टू हैव कमिटेड एन ऑफेंस. बट ये जो है चिल्ड्रन इन नीड ऑफ केयर एंड प्रोटेक्शन, दे आर वल्नरेबल, यानी कि वो लोग शायद वो जाल में फंस सकते हैं कि वो लोग ऐसी संगत में आ जाए या इन्फ्लुएंस में आ जाए जिसकी वजह से वो ऑफेंस कर ले. सो दीज आर द टू टाइप्स ऑफ चिल्ड्रन, ओके, विच दिस पर्टिकुलर एक्ट इज केटरिंग टू, राइट? सो दिस इज इट.